मैं कुत्ता हूँ, वो भी कुत्ता है। मेरे 4 पैर, 2 आँखें और 2 कान हैं। एक मुंह और एक नाक है। उसका भी 4 पैर, 2 आँखें, 2 कान हैं, एक मुंह और एक नाक है। मैं रदी में सोता हूँ, वो गदी में सोता है। मैं खाने के लिए दर-बदर भटकता हूँ, उसे हाथों से खिलाया जाता है। जिस हाथ में उसे पकड़कर घुमाने लिया जाता है, उस हाथ में मुझे डंडा लेकर मारा जाता है, भगाया जाता है। जब मैं भूखे पेट रात को रोता रहता हूँ, लोगों को लगता है कुछ अशुभ होने वाला है, और उनको ये समझ नहीं आता मैं भूख के मारे रो रहा हूँ। फिर भी ये लोगों के बारे में मैं सोचता हूँ। जब ये लोग सुकून से सो जाते हैं, मैं इनकी गली मोहल्ले की सुरक्षा करती हूँ। उन्हें गाड़ी में घुमाया जाता है, हमें उसी गाड़ी से कुचल दिया जाता है। उन्हें महंगे दाम देकर खरीदा जाता है, हमें फ्री में भी कोई अडॉप्ट नहीं करता है। पता नहीं इंसान एक तरफा प्यार क्यों करता है। हमें एक वक्त का खाना खिला के, वीडियो बना के बड़ी आसानी से बोल दिया जाता है हम डॉग लवर्स हैं।